मोटिवेशन चाहिए तुम्हें? घर के बाहर जाकर अपने घर को देखो, किस हालत में रहते हो, कौन सी कॉलोनी है, किस लेवल पर हो, उसे महसूस करो। माँ के जले हुए हाथ और पिता के फटे हुए जूतों को देखो। वो हर दिन थक कर भी काम पर जाते हैं और तुम थक गए हो। शर्म करो, उनके बलिदानों का कर्ज चुकाना है तुम्हें, दुनिया को इंप्रेस करना नहीं। और याद रखना, ये तुम्हारी जिंदगी है, यहाँ किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए बहाने देने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि कोई तुम्हें बचाने नहीं आएगा।